हेलो गाइज। सो दिस इज एम के गिटाला और आप देख रहे टेक्निकल एम के गिटाला यूट्यूब चैनल। और आज हम आपको दिखाएंगे जो गैस लाइटर है उसके बारे में। ये कुछ अलग सा गैस लाइटर है, जो ट्रेडिशनल गैस लाइटर है वो नहीं है। एक्चुअली ये गैस लाइटर सेल से चलता है। सो चलिए फ्रेंड्स, आपको दिखाते हैं बिना किसी देरी के। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। ओके फ्रेंड्स, चलिए दोस्तों, आज आपको दिखाते हैं जो गैस लाइटर है। ये जो गैस लाइटर है, ये जो टिक टिक वाला नहीं है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। अब माचिस और टिक टिक वाले लाइटर की छुट्टी ये सेल से चल रहा है। चलिए इसको खोल के दिखाते हैं। ये है प्रोडक्ट, देख लीजिएगा पूरा। ये टॉर्च, चलिए जला के दिखाते हैं आपको। ये बटन है और ये इसका लाइटर का बटन है। इसमें यहाँ पर आपको डालना है सेल। तो चलिए मैं डाल देता हूँ। ये जो मेरे पास सेल है, ये देखो मैंने डाल दिया हूँ। ये बंद कर देते हैं वापस। अब देखिए यहाँ पर आपको दिखा दे। जी हाँ दोस्तों, तो ये कुछ प्रोडक्ट है, आप ले सकते हैं बिल्कुल। सुपर एलईडी टॉर्च यहाँ पर, और ये नोजल। इसमें ध्यान यही रखना है आपको कि जो गैस को से मतलब तुरंत हटा लेना आपको। तो ये देख लीजिए पूरा। ये लाइट से पहले भी जल रही थी, अभी भी जल रही है। ये बिना सेल के भी जलती है। चलिए रिमूव करके भी दिखा देते। ये हमने हटा दिया, वापस केप लगा देते। तो अभी देखिए फ्रेंड्स, ये लाइट तो जल रही है, लेकिन ये लाइट नहीं जलता। ये लाइट पता नहीं इनका क्या सिस्टम है। चलिए बॉक्स दिखा देते हैं आपको। ये है, और ये इसकी एमआरपी वगैरह जो मेंशन नहीं की हुई है। ये इसके इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं कैसे क्या चलाना है, और ये इसकी 6 महीने की वारंटी है। चलिए थोड़ा जूम करके दिखाते हैं कैमरा। जी हाँ, इधर कुछ है नहीं खास, बस यही मॉडल नंबर है। और ये आप पेटीएम से मंगवा सकते हैं। मैं, अगर आपको लिंक चाहिए तो कमेंट कीजिए, मैं लिंक दे दूँगा। ये है। चलिए ठीक है फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, सो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलिएगा। और प्लीज़ कोई बात हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा।